तो हेलो गाइस, आज नोएडा में अभी बारिश हो चुकी है। देखो कितनी बारिश हुई है। ये हमारा दोस्त है। तो वीडियो में बताइए आपको, आप कौन से गांव से वीडियो देख रहे हैं, आपके गांव में बारिश हो रही नहीं हो रही है। तो हेलो गाइस, हमारे वीडियो को जल्दी से लाइक करो और कमेंट करें, कृपया ध्यान दें। हाँ, जल्दी से वीडियो लाइक कर दो, नहीं करी हो तो देखो सामने बिल्डिंग। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।